दोस्तों, रोज एक पौधा कार्यक्रम में आज गोल्डन लैंडिया अम्बलाटा, इम्बूरल का नाम से भी ये कहते हैं। ये पौधा छोटा सा पौधा है, बिल्कुल छोटा पौधा। डाई रूट का नाम से भी कहते हैं, चिरवल का नाम से भी कहते हैं। इसका ये फूल देख लीजिए, बिल्कुल बहुत छोटा फूल रहता है, वाइट कलर का फूल रहता है। इसका ये फल देख लीजिए। इसका ये पत्ती सब शार्प एडजस्ट रहता है, एक का सामने एक रहता है। ये ज़्यादातर से रोड पे आने जाने वाला रास्ता पे, खेती के किनारे पे सब जगह मिल जाता है ये पौधा। ये इम्बूरल का नाम से टेबलेट भी मार्केट में मिल जाता है। दोस्तों, ये गोल्डन लैंडिया अम्बलाटा का ये पौधा सिरवल का नाम से भी कहते हैं, इम्पूरल का नाम से भी कहते हैं। इम्पूरल का पौधा को इसका फूल, पत्ती, जड़ सब इसमें मेडिकल प्रॉपर्टी ज़्यादा मिलता है। इसका इम्पूरल का नाम से टेबलेट भी मार्केट में मिलता है। ये इसका ये पौधा का ये पूरा फूल, डंडी, पत्ती सबका मिला के एक मुट्ठी भर लेके उसके साथ थोड़ा सा मुलेठी का पाउडर डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से लगातार होने वाली काशी, बहुत लंबा काशी किसी को चलता है, काशी बंद ही नहीं होता कोई भी दवाई में, ये सबसे काशी के लिए अच्छा दवाई है। इसके अलावा ये सांस लेने में दिक्कत आता है, उसके लिए भी अच्छा दवा है, ठीक हो जाता है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन, लंग्स में इन्फेक्शन, वो सब इसमें ठीक हो जाता है। इसके अलावा टीबी के लिए भी ये अच्छा दवाई है। इसके अलावा खांसने टाइम में खून साथ में आता है, उसके लिए कि शरीर के अंदर से कहीं भी खून निकलता है, उसके लिए भी ये सबसे अच्छा दवाई है। ये चिरवल का पत्तियों को पीस के रस निकाल के 20 ml तक रस निकाल के उसके साथ थोड़ा दूध डाल के सुबह शाम पीने से अल्सर ठीक हो जाता है, पेट दर्द ठीक होता है, पेड़ों में जलन होता है वो ठीक हो जाता है, चेस्ट का अंदर से जलन होता है वो ठीक हो जाता है। ये इम्बूरल का जड़ को थोड़ा सा लेके 5 से 10 ग्राम तक लेके पानी डाल के उबाल के पीने से, उल्टी करने से खून आता है। इसके अलावा ब्लीडिंग पाइल्स होता है। इसके अलावा शरीर में कहीं भी अंदर से खून, इंटरनल ब्लीडिंग होता है, वो सब इसमें ठीक हो जाता है। इसके अलावा नस में दर्द देता है, वेरिकोस वेन के कारण नस में दर्द देता है, वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा शरीर में कहीं भी अपन मारेंगे ना, उस जगह पे खून जम जाता है, वो ठीक हो जाता है। सर्दी खांसी ठीक हो जाता है, टीबी ठीक होता है। डायबिटीज़ के कारण बहुत लोग का हथेली, पाँव का पंजे, इसमें जलन ज़्यादा होता है। उसके लिए ये पत्तियों का पीस के रस निकाल के लगाने से वो ठीक हो जाता है, जलन कम हो जाता है। टीबी, ट्यूबरक्लोसिस के लिए ये गोल्डन लैंडिया अम्बलाटा, ये सिरवल का पौधा है, इम्बूरल। इसका जड़ को निकाल के उसका जड़ को पीस के उसके साथ गाय का दूध से मिला के रोज़ पीने से जल्दी ठीक हो जाता है।